ये हमारा गोदरेज का टाइमर है, इसको टाइमर को हमें चेंज करना है। तो चलिए देखते हैं टाइमर कैसे हम चेंज करते हैं। टाइमर खोल दिया हमने। ये टाइमर है, ये टाइमर हमारा स्टिक हुआ पड़ा है, खराब हुआ पड़ा है, ये चल नहीं रहा, तो हम इसको रिप्लेस कर देते हैं। तो इसको जैक को हम निकाल देते हैं। ये क्योंकि ध्यान रहे कि तार जिधर है उधर ही लगाने चाहिए। तो जैसे ये हमारा 1 नंबर तार, ये ब्राउन की तार की हीटर की होती है, तो हीटर 1 नंबर पे होता है, तो हमारा हीटर के साथ ये 1 नंबर पे ही लगेगा। ये हमारा टाइमर ऐसे लग गया। ये हमारा टाइमर फिक्स हो गया इसमें। चलिए टाइमर कस देते हैं।